हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप। मैं विकास। तो दोस्तों, आपने पिछला वीडियो मेरा देखा होगा आरसी ट्रैक्टर का, जिसमें कि मैंने बॉडी वगैरह कंप्लीट किया था। इसमें हम ट्रैक्टर की बैक लिफ्टिंग बनाएंगे, बैक लिफ्ट। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिए और वीडियो को देखिए। दोस्तों, यदि चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अंत तक देखकर लाइक भी करिए यदि आपको पसंद आया तो। इसमें हम आपको बताएंगे कि ट्रैक्टर की लिफ्टिंग कैसे काम करती है और इसको कैसे बनाया जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर नहीं छोड़ना। और आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जिससे कि हमें और वीडियो बनाने की इच्छा शक्ति मिलती है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं इस ट्रैक्टर का अगला काम आपको दिखाऊंगा कि अगला काम क्या होगा। दोस्तों, जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।